ये बर्न करेगा अभी। इस वाली वीडियो हम डिस्कस करेंगे कि जिंक हाइड्रोक्लोरिक एसिड के साथ कैसे रिएक्शन करता है। तो जिंक जब हाइड्रोक्लोरिक एसिड के साथ रिएक्शन करता है, एक्वस हाइड्रोक्लोरिक एसिड के साथ, तो एक सोल्ट की फॉर्मेशन होती है जिसका नाम है जिंक क्लोराइड। और H2 गैस जो रिलीज होती है, और H2 गैस की कैरेक्टरिस्टिक्स होती है कि वो बर्न करती है, वो पॉप साउंड के साथ बर्न करती है। तो इस वाली वीडियो में बताऊंगा कि हाइड्रोजन कैसे बर्न करती है और उसकी ब्यूटीफुल जो पॉप साउंड होती है। तो इसमें मैंने टेस्ट ट्यूब में ले रखा है हाइड्रोक्लोरिक एसिड, ठीक है। ये हमारी क्या है, ये हमारी जिंक मेटल है, ठीक है। तो जिंक मेटल को इसमें जब डालता हूं मैं, तो इंस्टेंटली रिएक्शन शुरू हो जाएगी डालते ही। तो ये वाली रिएक्शन स्टार्ट हो गई है। तो यहाँ से जो हाइड्रोजन गैस है रिलीज हो रही है। तो अगर इसको बर्निंग कैंडल के पास लेकर जाऊं, अगर मैंने एक अरेंजमेंट की है, तो बर्निंग कैंडल एक बार में फिर से इसमें जिंक मेटल डाल रहा हूँ टेस्ट ट्यूब में। तो आपको केयरफुली सुनना पड़ेगा कि हाइड्रोजन गैस जब रिलीज होती है तो काफ़ी अमाउंट में रिलीज हो रही है। अगर इसको बर्निंग कैंडल के पास लेकर जाऊंगा तो जो पॉप साउंड होगी उसको ध्यान से सुनना होगा। अब मैं लेकर जा रहा हूँ, तो ये हुई। तो ये आपकी पॉप साउंड। तो पॉप साउंड के साथ बन रही है। ठीक है। दैट इज द कैरेक्टरिस्टिक साउंड ऑफ हाइड्रोजन। हाइड्रोजन गैस को इस वाले टेस्ट ट्यूब में भी कलेक्ट कर सकता हूँ। तो जैसे ही मैं जिंक मेटल इस वाले टेस्ट ट्यूब में पुट करता हूँ तो वहाँ पर रिएक्शन हो रही है, तो वहाँ से हाइड्रोजन गैस रिलीज हो रही है। अगर इस रिलीज हाइड्रोजन गैस को मैं यहाँ पर कलेक्ट कर लूँ इस वाले टेस्ट ट्यूब में, और इस वाले टेस्ट ट्यूब के माउथ को बर्निंग कैंडल के पास लेकर जाऊँगा, तो तब ये कैरेक्टरिस्टिक साउंड निकालेगी। अब देखना, सुनना ध्यान से। निकाली। ठीक है। ये बर्न करेगी अभी। That is the beautiful sound of hydrogen gas.